विशाल आकाश के नीचे एक अकेला किसान एक विशाल पेड़ की छाया में शरण लेता है। एक मीठा लड्डू उसके मुंह की ओर उठाया जाता है। हर कौर के साथ किसान की आंखें चमक उठती हैं। दुनिया पल भर के लिए भूल जाती है। लड्डू का स्वाद उसके मुंह में भर जाता है। एक मुस्कान उसके चेहरे पर फैल जाती है। संतुष्टि की एक मूक सिम्फनी। शांत क्षेत्र में एक अचानक हलचल शांति को भंग कर देती है, क्योंकि एक बंदर पेड़ों से बाहर निकलता है। बिजली की गति से बंदर अनजान किसान की पकड़ से लड्डू छीन लेता है। किसान अभी भी खड़ा है। उसके चेहरे पर पूरी हैरानी का भाव है, क्योंकि उसे एहसास होता है कि क्या हुआ है। अरे मेरे लड्डू! किसान चिल्लाया। उसकी आवाज सदमे और अविश्वास का मिश्रण थी। बंदर पेड़ पर ऊंचा बैठा है, अब चुराया हुआ लड्डू पकड़े हुए है। उसकी आंखों में शरारती चमक है। विशाल आकाश के नीचे एक अकेला किसान खेत में खड़ा है। उसकी थकी हुई निगाहें एक शरारती बंदर पर टिकी हैं, जो पेड़ पर ऊंचा बैठा है। किसान के होठों से एक गहरी आह निकलती है, क्योंकि वह बंदर की हरकतों को देखता है। उसका दिल निराशा और त्याग के मिश्रण से भरा है। तुमने मेरा लड्डू चुराया, किसान चिल्लाया। उसकी आवाज में शरारती निराशा का संकेत था। बेफिक्र होकर बंदर चुराए गए पकवान का आनंद लेता है। उसकी आंखें खुशी से चमक रही हैं, क्योंकि वह किसान को चिढ़ाता है। बंदर लड्डू खाता रहता है और किसान को चिढ़ाता रहता है, पूरी तरह से बिना किसी पछतावे के। किसान की हार के रूप में कंधे झुक जाते हैं, क्योंकि वह बंदर की जीत को स्वीकार करता है। खेत के सुनहरे विस्तार में किसान मुड़ता है। उसकी मुस्कुराहट क्षितिज जितनी चौड़ी है। उसकी मुस्कान थोड़ी फीकी पड़ जाती है, क्योंकि वह डांटता है, मेरा लड्डू चोरी हो गया क्योंकि तुमने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया। उनकी आंखों में उम्मीद की एक झलक लौट आती है और वह कहते हैं, अगर आप पसंद और सब्सक्राइब करेंगे तो मेरे पास और लड्डू होंगे। किसान खड़ा है। उसके थके हुए चेहरे पर एक आशावादी भाव है, जो दर्शकों के फैसले का इंतजार कर रहा है। वह उस खाली जगह की ओर इशारा करता है जहां कभी लड्डू थे। उसका भाव याचनापूर्ण है। उसकी आंखें प्रत्याशा से चमकती हैं। उम्मीद है कि पसंद और सदस्यता की बाढ़ उसके मिष्ठानों को फिर से भर देगी।